नमस्कार, संजीवनी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिव्या तिवारी। आजकल मौसम बदल रहा है और मौसम बदलने के साथ साथ लोगों को सर्दी खांसी की समस्याएं हो जाती हैं। लोग छोटी छोटी बीमारियों से बचने के लिए महंगी दवाइयां ले लेते हैं, लेकिन इससे कोई खास फायदा नहीं होता। तो बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि आज संजीवनी में डॉक्टर साहब बताने वाले हैं आपकी रसोई में मौजूद कुछ ऐसी चीजों के बारे में जिसे आजमाकर आप सर्दी जुकाम से तुरंत राहत पा सकते हैं। तो रोज की तरह आज भी हमारे साथ मौजूद हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। थैंक यू वेरी मच। सांस लेने में होती है परेशानी,